यह हीरो के ग्लैमर बाइक का साइलेंसर और ये साइलेंसर आगे से फट चुका है और जब फट जाती है तो फट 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 जैसा आवाज़ आता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगता है और इसके वजह से हमें गाड़ी चलाने में ठीक ठाक नहीं लगता। तो फाइनली इसे हम चेंज करेंगे। इसकी अलग से पुल्ली आती है, ये आगे का जो सॉकेट है ये अलग से मिल जाती है और इससे पहले भी किसी ने लगा रखा है। जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ कि ये वेल्डिंग किया हुआ है, तो पहले भी इसमें किसी ने लगा रखा है, ठीक है ना। तो हम दोस्तों इसे चेंज करेंगे फिर से। तो ये इस तरीके से आपको अलग से मिल जाती है। आप ले सकते हैं किसी भी स्टोर पर, आप ले सकते हैं किसी भी बाइक वर्कशॉप पर या फिर होलसेल वाले के पास जाके ये ले सकते हैं और ख़ुद से भी आप कर सकते हैं। एक मैकेनिक अगर नहीं है तो बात आती है कि अगर इसे लगाएंगे तो कितना चलेगा। इतना ये तो जो कंपनी से आती है ये बिल्कुल उसी तरीके से चलेगी, ठीक है। अगर आप इसका हिफाजत करेंगे तो इससे ये जल्दी ख़राब क्यों होती है? ख़राब होने का कारण है कि जब हम बरसाती नहीं लगाते हैं और जब इसके ऊपर मिट्टी वगैरह पड़ता है तो मिट्टी की वजह से ये जल जाती है। गर्म होने के बाद ऐसे भी ये ख़राब होता है और मिट्टी जब पड़ता है यहाँ तो ऐसे भी ये जल्दी जल जाती है। तो यह देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके से ये यहाँ पे सुराख हो गया है। अगर हम इसे गैस वेल्डिंग कराना चाहे हो तो जाएगी, लेकिन ये ज़्यादा दिन तक चलेगी नहीं और फिर से ये फट जाएगी। तो मैं चाहता हूँ कि इसका दूसरा लगा दूँ। तो इसे लगाने का तरीका यही है कि यहाँ से कटिंग होता है, इस जगह से कटिंग होता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, अंदर में इसको इसके अंदर को डाल देंगे, अंदर डाल देंगे और फिर इसे लगाएंगे। तो हमें गाड़ी रखना होगा अपने पास और इसे गाड़ी में लगा के ही हमें इसे फिट करना होता है। और ऐसा नहीं कि हम यूँ ही अंदाज़ा ही इसको सेट करना चाहें, तो ये ऐसा नहीं होगा। अंदाज़ा अगर इसको वेल्डिंग कराएंगे तो फिर गाड़ी में लगाते समय फिर सेंटर आउट हो जाएगी और फिर परेशान हो जाएंगे आप। तो लगाना तरीका मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से लगाना है। हालांकि ये गैस वेल्डिंग और इलेक्ट्रिक वेल्डिंग दोनों आप करा सकते हैं यहाँ से, लेकिन बेहतर ये होगा कि ज़्यादा कि गैस वेल्डिंग आप कराएं। अगर गैस वेल्डिंग की सुविधा ना है तो फिर इलेक्ट्रिक वेल्डिंग भी कराएं। बिल्कुल फिनिशिंग होना चाहिए, ज़रा सा भी सुराख ना रहे। अगर हल्का भी सुराख रहता है तो यहाँ से फिर एयर लीक करेगी और आवाज़ करेगी साइलेंसर की मदद से इसको कटिंग करेंगे और इस पाइप को हम बाहर निकालेंगे और फिर इस पाइप को हम अंदर की ओर डालेंगे। थोड़ा सा बेसिए करे काट नहीं बनो फेंका जाते हैं। तो ये पाइप कट चुका है पुराना वाला, अब इसे हम लगाएंगे। ये अंदर की ओर नहीं जाएगी, लेकिन हम क्या करेंगे, पहले इसको हम इसमें फिट करेंगे, इसमें टाइट करेंगे। उसके बाद ये वाला पुल्ली हम आगे लगाएंगे। उसके बाद सेंटर हम नाप के देखेंगे सेंटर कहाँ पे सही आ रहा है। उसके बाद फिर इसको कटिंग भी करना होता है, ऐसा नहीं कि पूरा ही लग जाएगी, हो सकता है कि कटिंग भी करना पड़े। तो सेंटर देख के हम वेल्डिंग करवाएंगे। तो साइलेंसर मैंने इसका लगवा दिया, आगे के जो पुल्ली होता है वो मैंने सेटिंग करवा दिया और इसमें हमने इलेक्ट्रिक वेल्डिंग कराया। हमारे पास यहाँ गैस से वेल्डिंग तो सुविधा है, लेकिन दुकानें बंद थी, इसीलिए मैंने वो काम नहीं करा के हमने इलेक्ट्रिक वेल्डिंग डायरेक्ट करा दिया। और यहाँ से आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही, ये लीकेज भी नहीं है। अगर आप ये कराना चाहते हैं तो इसमें खर्चा कम से कम 400 रुपये तक बैठ सकता है। अगर आप खुद से करेंगे तो फिर आपका मजदूरी बच जाएगा। बाकी इसकी जो वेल्डिंग चार्ज है, बाकी इसका जो पाइप का दाम होगा वो 300 रुपये लमसम में आ जाएगी। जब ये साइलेंसर फट जाती है यहाँ से तो फट फट जैसा आवाज़ करता है। जब हम रेस देते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करने लगता है, इसीलिए हम इसे चेंज कर देते हैं। ये अलग से मिल जाती है, आप चाहे तो पूरा चेंज कर सकते हैं। अगर पूरा चेंज करेंगे तो इसमें क्या होगा कि अलग से इसकी पाइप मिल जाएगी। इसमें इसके अंदर पाइप लगा हुआ होता है, ठीक है, वो भी अलग से मिल जाती है इसके साथ में। वो काफ़ी ज़्यादा टिकाऊ होगी, लेकिन बेहतर होगा कि आप उतना पैसा खर्च ना करके आप डायरेक्ट सिर्फ इसी को चेंज करा देंगे तो अच्छी रहेगी। कम बचत में, कम पैसे में आपका काम हो जाएगा।